والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم وثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال عجبا لأمر المؤمن فإن أمره كله خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن إن أصابته سراء فشكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر وكان خيرا له أو كما قال صلى الله عليه وسلم. معزز و محترم حاضرین اور خواتین, عزیز بچوں, آپ حضرات کے سامنے آج کی اس مبارک مجلس اور محفل میں شکر کی اہمیت پر قرآن اور احادیث کی روشنی میں باتیں بتائی جائیں گی. شکر کے معنی کسی چیز کے قدر کرنے کے ہیں. نعمت کی قدر کرنا یہ شکر ہے, اور نعمت کی قدر کرنے کے لیے تین باتیں ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ آدمی کو سب سے پہلے اللہ کی نعمت کا احساس اور اعتراف ہو, اور دوسری بات یہ ہے کہ جس نعمت کا احساس ہو, اعتراف ہو, اس کے استعمال کے بعد, اسے حاصل کرنے کے بعد زبان سے آدمی شکر کے کلمات ادا کرے. جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, اپنے رب کی نعمت کو زبان سے بیان کیجیے. حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بے شک اللہ تعالی خوش ہوتا ہے اس بندے سے جو بندہ کوئی چیز کھاتا ہے اور اللہ کی حمد اور اس کا شکر ادا کرتا ہے. کوئی بندہ کوئی چیز پیتا ہے اور پی کر اللہ کی حمد اور اس کا شکر ادا کرتا ہے, حمد بیان کرتا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس بات سے خوش ہوتا ہے. اور تیسرا طریقہ شکر کا یہ ہے کہ جو نعمت دی گئی ہے اس نعمت کو وہاں استعمال کرے جہاں نعمت دینے والے کی مرضی ہے. نعمت عطا کرنے والے کی جہاں مرضی ہے وہاں پر اس نعمت کو آدمی استعمال کرے. جیسے عمر ہے, جوانی ہے, مال ہے, علم ہے, صحت اور تندرستی ہے, نعمت ایمان, نعمت اسلام ہے, اور قرآن جیسی عظیم نعمت ہے. تو یہ تمام جو نعمتیں ہیں ان نعمتوں کا صحیح استعمال کیا جائے, یہ نعمتوں کا شکر ہے. اور حقیقت یہ ہے دنیا میں کوئی ایسی مشین نہیں ہے اور دنیا میں کوئی ایسا کمپیوٹر نہیں ہے جو اللہ کی نعمتوں کو شمار کر سکے اور اللہ کی نعمتوں کا احصاء کر سکے, چہ جائے کہ انسان اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرے. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اگر تم لوگ اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو گن نہیں سکتے ہو. اللہ کی نعمتیں بے شمار ہیں, ان کا احصاء ممکن نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں شکر نعمت کے سلسلے میں فرمایا هُوَ الَّذِي أَنشَأَكُمْ, وہی ہے جس نے تم کو پیدا کیا, وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ, قوتِ سماعت عطا کی, اسی نے تمہیں آنکھیں عطا کی اور دیکھنے کی صلاحیت دی,
और उसी ने तुम्हें धड़कने वाला दिल अता किया, बहुत कम है जो तुम शुक्र बजा लाते हो। आदमी सबसे पहले ये गौर करे कि सबसे बड़ा अजीम एहसान अल्लाह का मुझ पर यह है कि उसने मुझे पैदा किया और फिर उसने सही सालिम पैदा किया, सेहतमंद और तवाना पैदा किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, निअमतानी मगबूनुन फीहिमा कसीरुम मिनन नास। दो नेमतें हैं कि दो नेमतों के बारे में अक्सर लोग धोखे में हैं, दो नेमतों की कदर नहीं करते और दो नेमतों के ताल्लुक से अक्सर लोग धोखे में हैं। वो दो नेमतें क्या हैं? अस्सेहतु वल फराग, एक सेहतमंदी और तंदुरुस्ती है, अक्सर लोग इससे गाफिल हैं, सेहत की कदर नहीं करते। जब बीमार होते हैं तो सेहत की कदर शुरू हो जाती है। और इसी तरह जो जायद अवकात हैं ज़िंदगी के, फाजिल अवकात हैं, लोग उनकी कदर नहीं करते। जब अवकात फाजिल होते हैं और कोई काम नहीं होता तो ज़ाया करने की कोशिश करते हैं, टाइम पास के नाम पर वक्त को ज़ाया करने की कोशिश करते हैं। तो बहरहाल शुक्र की बड़ी अहमियत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक और मौके पर फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम वश्कुरू लिल्लाहि इन कुंतुम इय्याहु तअबुदून। अय वो लोगों जो ईमान लाए हो, तुम पाकीज़ा चीज़ों को खाओ जो हमने तुम्हें दिया है, हलाल चीज़ें खाओ और अल्लाह का शुक्र बजा लाओ अगर तुम उसी की इबादत कर रहे हो या उसी की इबादत करना चाहते हो। तो पाकीज़ा और हलाल खाना ये भी शुक्र है, और इसी तरह से अल्लाह की इबादत करना ये भी शुक्र है। तो बहरहाल अल्लाह ताला ने शुक्र का हुक्म दिया है, पाकीज़ा खाने का हुक्म दिया है। आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहती हैं, एतराज़ करती हैं कि ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इतनी लंबी नमाज़ें क्यों पढ़ते हैं कि आपके कदम सूज जाते हैं, आपके कदम मुबारक में वरम आ जाता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब में फरमाते हैं, अफला अकूनु अब्दन शकूरा। ऐ आयशा, क्या मैं अल्लाह का शुक्र गुज़ार बंदा ना बनूँ? मैं अल्लाह का शाकिर बंदा बनना चाहता हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दुआ करते थे, बड़ी अहम दुआ है, उस दुआ का एहतमाम हम लोगों को भी करना चाहिए। वो दुआ क्या है? रब अल्लाहुम्मा जअलनी लका शक्कारा लका ज़क्कारा लका रहाबा। ऐ अल्लाह, तू मुझे तेरा बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार बंदा कर दे, तेरी बहुत ज़्यादा शुक्रगुजारी करने वाला बना दे। लका ज़क्कारा, तेरा बहुत ज़्यादा जिक्र करने वाला बंदा बना दे। लका रहाबा, तुझसे बहुत ज़्यादा डरने वाला बंदा बना दे। एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाहु अन्हु से ख़िताब करके फरमाते हैं, या मुआज़ वल्लाही इन्नी लाउहिब्बुका, या मुआज़ वल्लाही इन्नी लाउहिब्बुका। ऐ मुआज़, अल्लाह की कसम, मैं आपसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ, मैं आपको बहुत ज़्यादा चाहता हूँ। एक मसला है, आप जान लीजिए, एक मोमिन का दूसरे मोमिन को चाहना और एक मोमिन का दूसरे मोमिन से मोहब्बत करना, ये ईमान का तकाजा है। और अगर आप ख़ास कर किसी से अल्लाह की खातिर मोहब्बत करते हैं, अल्लाह की खातिर चाहत रखते हैं, तो ज़रूरी है कि आप उस अल्लाह की खातिर चाहत का इजहार करें कि ए मेरे भाई, मैं आपसे अल्लाह की खातिर मोहब्बत रखता हूँ, अल्लाह के लिए मैं आपको अपना दोस्त, आपको दोस्त बनाता हूँ और आपसे उल्फत व मोहब्बत है, इसका इजहार करना भी ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। तो ऐ मुआज़, अल्लाह की कसम, मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ, आपसे मेरी बड़ी चाहत है। उसके बाद आपने फरमाया, मैं तुम्हें वसीयत करता हूँ कि हर फर्ज नमाज के बाद तुम इस दुआ के कहने को न छोड़ना, इस दुआ को ज़रूर पढ़ना हर फर्ज नमाज के बाद, सलाम फेरने के बाद। वो क्या है? अल्लाहुम्मा अइन्नी अला ज़िक्रिका
व शुक्री का व हुस्न इबादती का। ऐ अल्लाह मेरी मदद कर तेरे जिक्र पर, तेरी शुक्र पर और तेरी अच्छी इबादत पर। तो मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, शुक्र की बहुत ज़्यादा कुरान में और हदीस में अहमियत है। अल्लाह का वादा है, अल्लाह ने फरमाया फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम लोग मेरा जिक्र करो मैं तुम्हें याद रखूँगा, याद करूँगा। वश्कुरू ली वला तकफुरून, और मेरी नाशुक्री मत करो, मेरे लिए शुक्र बजा लाओ। अल्लाह ताला ने अपनी नेमतों का शुक्र बजा लाने का हुक्म दिया है। और एक जगह अल्लाह ताला ने फरमाया वइद तअज़्ज़ना रब्बुकुम, तेरे रब ने खबर दी है, तुम लोगों के रब ने बताया है लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम वलइन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद, अगर तुम लोग शुक्रगुजारी करोगे तो मैं तुम्हें और ज़्यादा दूंगा, और अगर तुम नाशुक्री करोगे तो बेशक मेरा अजाब सख्त है। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, एक बात जान लीजिए कि जो बंदा जितना अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करेगा अल्लाह की वो नेमतें महफूज हो जाएंगी। अरबी में कहावत है क़य्यिदुन निअमा बिश्शुक्री, तुम लोग नेमतों को मुक़य्यद कर लो शुक्र के ज़रिए से। आदमी जब शुक्र करता है तो वह नेमतें मुक़य्यद हो जाती हैं और नेमतें छूटने नहीं पाती, बल्कि नेमतों में इजाफा होता है। लिहाजा हमेशा शुक्रगुजारी की आदत डालनी चाहिए। और एक हदीस की रोशनी में कि जो शख्स बंदों का एहसान मंद नहीं होता वो अल्लाह का भी एहसान मंद नहीं होता। मल्ला यशकुरिन नासा लम यशकुरिल्लाह, जो आदमी लोगों का शुक्र बजा नहीं लाता वो अल्लाह का भी शुक्र बजा नहीं लाता। बहुत सारे लोग बड़े एहसान फरामोश होते हैं और एहसान मंदी उनके पास नहीं होती, लोगों की एहसान को लोगों के कबूल करते हैं लेकिन एहसान मंदी नहीं होती। लिहाजा एहसान मंदी होना चाहिए, चाहे बंदों की तरफ से एहसान हो या अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से कोई इनाम और एहसान हो। तो बहरहाल नेमतों के शुक्र के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहसास दिलाया अपनी उम्मत को कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला बंदों से फरमाएगा ऐ आदम के बेटे, ऐ आदम की औलाद, मैंने तुझे घोड़ों पर सवार किया और ऊँटों पर सवार किया। ऐ आदम के बेटे, मैंने तेरी शादी औरतों से करा दी। ऐ आदम के बेटे, मैंने तुझे खुशहाली अता की और सरदारी अता की। भला बता तूने इन सारी नेमतों का कहाँ पाया। तो अल्लाह ताला ने इन नेमतों का जिक्र फरमाया और आखिरत में बाज़ पुरस के सिलसिले में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को एहसास दिलाया। तो मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, आखिरत में नेमतों के सिलसिले में सवाल होगा। ऐसा नहीं है कि आदमी लापरवाही की ज़िंदगी गुजारे और हर नेमत से फ़ायदा उठाए और एहसान फरामोशी के साथ ज़िंदगी गुजारता रहे और आखिरत में उसके बारे में बाज़ पुरस न हो, ऐसा नहीं है। ये एहसास दिलाते हुए रब्बुल आलमीन ने सूरह अत्तकासुर में फरमाया थुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम, फिर तुम लोग उस दिन नेमतों के बारे में पूछे जाओगे, नेमतों के बारे में तुम लोगों से सवाल किया जाएगा। एक हदीस है जो सही है कि आदम के औलाद के दोनों कदम अल्लाह के सामने से उस वक्त तक नहीं हट सकेंगे जब तक कि आदम की औलाद एक रिवायत के मुताबिक चार बातों के सवाल का जवाब ना दे या पांच बातों के सवाल का जवाब ना दे। वो पांच बातें क्या हैं? उम्र के बारे में अल्लाह के पास सवाल होगा कि जो तुम्हें उम्र दी गई थी तुमने कैसे गुजारा। जवानी के बारे में सवाल होगा कि तुम्हें जवानी जैसी कीमती उम्र से नवाजा गया था तुमने इसे कैसे गंवाया। और इल्म के बारे में सवाल होगा
कि तुम्हें इल्म दिया गया था, शऊर और अक्ल और समझ और बूझ दी गई थी, तुमने इल्म की रोशनी में कहाँ तक जिंदगी गुजारी। और माल के बारे में दो सवाल होंगे, एक सवाल यह होगा कि जो माल तुमने जमा किया, हासिल किया था, कहाँ से और कैसे हासिल किया था, हलाल रास्तों से या हराम रास्तों से। और पांचवा जो सवाल होगा, माल को तुमने कहाँ गंवाया, कहाँ खर्च किया। तो मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, नेमतों के बारे में क़यामत के दिन इंसान से सवाल होगा, बाज़पुर्स होगी। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाहु अन्हु कहते हैं कि मेरे पास अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाहु अन्हु और हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाहु अन्हु, ये सब लोग मेरे पास आए तो मैंने इन लोगों की ठंडे पानी और खजूरों से मेज़बानी की, तवाज़ो की। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और सहाबा ने खजूर खाए और ठंडा पानी पिया। उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथियों से मुखातिब होकर फरमाया कि अल्लाह की कसम, तुम लोग इन नेमतों के बारे में भी सवाल किए जाओगे। ठंडा पानी एक अल्लाह की नेमत है, तुमने ठंडा पानी पीकर अल्लाह का शुक्र अदा किया या नहीं किया, खजूर खाकर रोजी खाकर अल्लाह का शुक्र अदा किया या नहीं किया, इसके बारे में तुमसे पूछा जाएगा। और एक बड़ा तवील वाकया है, अबुल हैसम अंसारी रज़ी अल्लाहु अन्हु का, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाहु अन्हु और हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु और दूसरे सहाबा हज़रत अबुल हैसम अंसारी रज़ी अल्लाहु अन्हु के घर गए। अब हज़रत अबुल हैसम अंसारी रज़ी अल्लाहु अन्हु खजूर के बाग वाले, ज़्यादा बकरियां पालने वाले इंसान थे और मालदार समझे जाते थे। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मईयत में ये तमाम सहाबा पहुँचे तो अबुल हैसम अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु घर पर मौजूद नहीं थे। उनकी बीवी ने कहा कि वो पानी लाने के लिए गए हुए हैं। चुनांचे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतज़ार फरमा ही रहे थे कि इतने में अबुल हैसम अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु आए और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और अस्हाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर खुश हुए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गले लगाया और अपनी खुशी का इजहार किया और कहा, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हों, यानी मारे खुशी के वो इस तरह के कलिमात कहने लगे। खुश हो गए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी शख्सियत और अस्हाबे रसूल मेरे घर आए हैं। चुनांचे तमाम को अपने खजूर के बाग में लेकर गए और एक चादर बिछाई, उस पर बिठाया और गए जाकर खजूर का एक बड़ा खोशा तोड़ कर लाए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये तो तुमने खोशा ही तोड़ लिया और तुमने ताज़ी खजूरें तोड़ दी। तो हज़रत अबुल हैसम अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, ताकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अपनी पसंद से खजूरें खा सकें, इसलिए मैं पूरा खोशा तोड़ कर लाया हूँ। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और आपके अस्हाब ने खजूरें तनावल की और उसके बाद मशकीज़े का ठंडा पानी पिया। तो उस मौके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही बात कही, आपने कहा, कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, तुम लोग इन नेमतों के बारे में अल्लाह के पास क़यामत के दिन पूछे जाओगे। ये ठंडा पानी, ये खजूर और ये ठंडा साया, इसके बारे में तुमसे सवाल किया जाएगा और पूछा जाएगा। तो मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, नेमतों की कदर होनी चाहिए और नेमतों का शुक्र बजा लाना चाहिए। एक मौके पर ईदुल अज़हा का मौका था या ईदुल फ़ित्र का, नमाज ईद पढ़ाने के बाद, खुतबा देने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औरतों की जमात के पास से गुज़रे, यानी औरतों को जाते जाते जो ईदगाह में आई हुई थीं उन औरतों से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुखातिब हुए और कहने लगे, या माशरन निसा तसद्दकना, अरे औरतों की जमात, तुम लोग सदका करो, खैरात करो। फ़इन्नी उरीतुकुन्ना अक्थर अहलिन्नार,
اس لیے کہ مجھے دکھایا گیا ہے کہ تم جہنم میں زیادہ ہو، مردوں کے مقابل میں تم عورتیں جہنم میں زیادہ ہو، یہ مجھے دکھایا گیا ہے۔ عورتوں کو تعجب ہوا، انہوں نے کہا بما یا رسول اللہ، یہ کس وجہ سے ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسا ماجرا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تکثرن اللعن وتکفرن العشیر، تم عورتوں میں دو خرابیاں ہیں جس کے سبب سے یہ تعداد جہنم میں دیکھی جا رہی ہے۔ ایک یہ ہے کہ تم لعن طعن زیادہ کرتی ہو، زبان درازی زیادہ کرتی ہو، اور اسی طرح سے شوہروں کی اور اپنے خاوندوں کی ناشکری کرتی ہو۔ تو دیکھا آپ نے، ناشکری کی وجہ سے اللہ رب العالمین سزا دے گا، لہذا شکر گزاری کرنا ضروری ہے۔ مرد ہوں وہ بھی شکر گزار بنیں اللہ تعالیٰ کے، اور عورتیں ہوں وہ بھی اللہ تعالیٰ کی شکر گزار بندیاں بنیں، اور ہمیشہ شکر گزاری کی زندگی گزارنے کی کوشش کریں۔ شکر کے سلسلے میں، ناشکری کے سلسلے میں احادیث میں بہت سارے واقعات ہیں۔ جب آدمی اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتا ہے، نعمتیں محفوظ ہوتی ہیں، اور ناشکری کرتا ہے تو نعمتیں ضائع ہو جاتی ہیں۔ چنانچہ ایک طویل واقعہ جس کو آپ نے بارہا سنا ہوگا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس واقعے کو بیان فرمایا ہے، جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں بھی یہ واقعہ موجود ہے۔ وہ کیا ہے کہ بنو اسرائیل کے تین اشخاص کو اللہ نے آزمانا چاہا، اور تینوں اشخاص ایک بیماری میں مبتلا تھے، الگ الگ بیماری میں۔ ایک برس کی بیماری میں مبتلا تھا، اور دوسرا سر کے بال صاف ہو گئے گنجے پن کی بیماری میں مبتلا تھا، اور تیسرا اس کی بینائی ختم کر دی گئی تھی، وہ نابینا تھا۔ ان تین اشخاص کو اللہ تعالیٰ نے آزمانا چاہا، چنانچہ ایک فرشتے کو ترتیب کے ساتھ ان تینوں کے پاس بھیجا۔ اللہ کا فرشتہ ان تینوں کے پاس آیا، سب سے پہلے ابرس اور برس والے کے پاس آیا، اور اس سے کہا کہ اے شخص تیری کیا خواہش ہے؟ اس نے کہا میری خواہش یہ ہے کہ میرے جلد کو اچھا کیا جائے، اور میرے رنگ کو صحیح کیا جائے، اور لوگ جس چیز سے گھن کرتے ہیں اس کا ازالہ کیا جائے۔ چنانچہ اس فرشتے نے اس کے جسم پر ہاتھ پھیرا، اللہ کے حکم سے اس کا برس ختم ہو گیا، اس کا چمڑا صحیح ہو گیا، اس کا رنگ صحیح ہو گیا، اور لوگ جس سے گھن کر رہے تھے وہ چیز دور ہو گئی۔ فرشتے نے پوچھا اچھا بتا مال میں تجھے کون سا مال چاہیے؟ تو اس نے کہا مجھے اونٹ چاہیے۔ تو فرشتے نے اسے ایک حاملہ اونٹ دے دی، اور دیتے ہوئے دعا دی کہ اللہ تعالیٰ اس حاملہ اونٹ میں تیرے لیے برکت عطا کرے۔ وہ فرشتہ گنجے انسان کے پاس آیا جسے اقرع کہتے ہیں، فرشتے نے اس سے پوچھا تیری کیا خواہش ہے؟ اس نے کہا میری خواہش یہ ہے کہ میرے سر کے بال آ جائیں، اور لوگ جس چیز سے گھن کرتے ہیں وہ چیز دور ہو جائے، میں اچھا ہو جاؤں۔ چنانچہ فرشتے نے ہاتھ پھیرا، اللہ کے حکم سے اس کے سر میں بال آ گئے اور وہ اچھا ہو گیا۔ پھر اس سے پوچھا تیری کیا خواہش ہے؟ تو اس نے کہا مجھے گائے بیل چاہیے۔ تو فرشتے نے اسے ایک حاملہ گائے دی، اور دعا دی، اور کہا اللہ اس گائے میں تیرے لیے برکت عطا کرے۔ اور تیسرے کے پاس فرشتہ آیا، نابینا اور اندھے انسان کے پاس، اس سے پوچھا تیری کیا خواہش ہے؟ اس نے کہا کہ میری بینائی لوٹا دی جائے، میں دنیا کو دیکھوں، میری یہی خواہش ہے۔ چنانچہ فرشتے نے ہاتھ پھیرا، اللہ کے حکم سے اس کی بینائی واپس لوٹ آئی، وہ دنیا کو دیکھنے لگا، دنیا کی چیزوں کو دیکھنے لگا۔ فرشتے نے پوچھا تیری کیا خواہش ہے؟ اس نے کہا کہ مجھے بکریاں نوازی جائیں۔ چنانچہ ایک حاملہ بکری اسے بھی دی گئی، اور فرشتے نے دعا دی کہ اللہ اس میں تیرے لیے برکت عطا کرے۔ اب قصے کا دوسرا رخ دیکھیے، یہاں تک تو
अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तीनों को नेमतें अता की, उनके हस्ब मंशा सारी बातें अता की और उनसे नवाजा। फरिश्ते को अल्लाह ताला ने एक फ़कीर इंसान की शक्ल में इन तीनों को आजमाने के लिए भेजा। चुनांचे फरिश्ता एक फ़कीर और मोहताज इंसान की शक्ल में, साहिल की शक्ल में बितरतीब आया और सबसे पहले मबरूस और बरस वाले से कहा कि मैं एक मोहताज और फ़कीर इंसान हूँ, अल्लाह ने आपको बहुत कुछ दिया है, उसमें से मुझे कुछ दे दो। तो उसने कहा कि मैंने इस माल को अपनी अक्ल और होशियारी से कमाया है और ये माल मेरे बड़े बड़कों से आया है। चुनांचे इसकी नाशुकरी पर अल्लाह ताला ने उसके बर्स को वापस लौटा दिया और फिर वो कंगाल हो गया और मोहताजी में मुब्तला हो गया। फिर उसके बाद फरिश्ता गंजे के पास आया, फ़कीर और मोहताज इंसान की शक्ल में, और एक साहिल के अंदाज में सवाल किया। तो उसने भी नाशुकरी की और कहा कि मैंने अक्ल से, अपने इल्म से इस माल को कमाया है, मैंने ये बड़े बड़कों से माल हासिल किया है। चुनांचे अल्लाह ताला ने उसकी नाशुकरी की वजह से उसके गंजेपन को वापस लौटा दिया और उसका माल ख़त्म होता रहा। जब नाबीना के पास फरिश्ता आया और उससे पूछा कि, तो उसने कहा कि अल्लाह का दिया हुआ है और अल्लाह ने जो कुछ दिया है इसमें से तू जो चाहे वो ले ले। चुनांचे अल्लाह ताला ने उसकी बिनाई को बाकी रखा। फरिश्ते ने उससे कहा कि मुझे तेरे माल की ज़रूरत नहीं है, अल्लाह ने तुझे और तेरे साथियों के पास आजमाइश के लिए भेजा और तूने अल्लाह की नेमत का शुक्र अदा किया, इसलिए तेरी नेमतें बाकी रहेंगी और तू इन नेमतों से फ़ायदा उठा। तो मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, ये कोई कहानी नहीं है जो फर्जी तौर पर आपके सामने पेश की जा रही है, यह ऐसा वाकया है जो इस दुनिया में पेश आया और ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है। ये बनो इसराइल का वाकया है जो सही तौर पर इस दुनिया में पेश आया है। तो शुक्रगुजारी की वजह से नेमतों में इजाफा होता है, नेमतें बाकी रहती हैं, और नाशुक्री की वजह से नेमतें छीन ली जाती हैं। और एक हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह ताला फरिश्तों से फरमाता है, ऐ मेरे फरिश्तों, क्या तुम लोगों ने मेरे बंदे की औलाद की जान ले ली, मेरे बंदे की औलाद की रूह को तुमने कब्ज कर लिया? फरिश्ते कहते हैं, हाँ ऐ परवरदिगार, हमने तेरे बंदे की औलाद की रूह को कब्ज कर लिया। अल्लाह पूछता है, हालांकि अल्लाह को मालूम है बंदों का हाल, क्या ऐ मेरे फरिश्तों, क्या तुमने मेरे बंदे के दिल के टुकड़े को छीन लिया? फरिश्ते कहते हैं, हाँ ऐ परवरदिगार, तेरे बंदे के दिल के टुकड़े को और उसके चहीते औलाद को, चहीते बच्चे को छीन लिया। तो अल्लाह ताला फरिश्तों से कहता है, क्या ऐ मेरे फरिश्तों, उस बंदे ने क्या कहा जब तुमने उसकी औलाद को छीन लिया? तो फरिश्ते कहते हैं, अल्लाह ताला, इस बंदे ने तेरी हम्द बयान की, तेरा शुक्र अदा किया और इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा। तो अल्लाह फरमाता है, कहे फरिश्तो, मेरे इस बंदे के लिए जन्नत में घर बना दो और उस घर का नाम बैतुल हम्द यानी शुक्र का घर रख दो। तो मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, ये शुक्रगुजारी के फ़ायदे हैं, लिहाजा शुक्रगुजारी करना चाहिए। आज हम जैसा कि ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जिस अंदाज के माहौल में हम और आप हैं, ऐसे लगता है कि मर्द हो कि औरतें, छोटे हो कि बड़े, मालदार हो कि गरीब, सब नाशुक्री की ज़िंदगी गुजारते हुए नज़र आते हैं। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। इस्लाम भी एक बहुत बड़ी नेमत है, इस नेमत इस्लाम पर भी हमें शुक्र अदा करना चाहिए। फ़र्ज़ कीजिए, अगर हमें इस्लाम की नेमत अता ना होती तो पता नहीं हम किन किन वादियों में घूमते और भटकते रहते। इस्लाम की नेमत की हमें कदर होनी चाहिए, ईमान की कदर होनी चाहिए, कुरान की कदर होनी चाहिए और जनाब अरबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होने की हैसियत से हमें कदर होनी चाहिए।
तो इस तरह से अल्लाह ताला की बेशुमार नेमतें हम पर और आप पर और सारी उम्मते मुस्लिमा पर हैं। तो माज़ूर हाज़रीन, कुरान में अहादीस में शुक्र पर उभारा गया है और शुक्र पर आमादा किया गया है। अल्लाह ताला की नेमतों का हर हाल में हमें शुक्र अदा करना चाहिए। और शुक्र के तरीक़ों में से एक तरीक़ा, जैसा कि मैंने आपके सामने पेश किया, कि आप सबसे पहले आप अल्लाह की नेमतों की कदर करें, एतराफ़ करें कि अल्लाह ने मुझे ये नेमत दी है, ये नेमत दी है, ये नेमत दी है। सारी नेमतों का एहसास करें, गौर व फिक्र करें कि अल्लाह ने मुझे क्या क्या नेमतें दी हैं। और उसके बाद जब आप अपने जहन व दिमाग में अल्लाह की नेमतों का एहसास पैदा करेंगे तो अपनी ज़ुबान से अल्लाह की नेमत का शुक्र अदा करें। पानी पिएं, अल्हम्दुलिल्लाह कहें, खाना खाएं, अल्हम्दुलिल्लाह कहें, छींकें, अल्हम्दुलिल्लाह कहें, आपसे कोई खैरियत दरियाफ़ करे, अल्हम्दुलिल्लाह कहें, और जब आप कज़ाए हाजत से फारिग होकर आएं, ज़रूरत तकमील कर लें तो अल्हम्दुलिल्लाह कहें। इसलिए कि सिर्फ खाना और पीना नेमत नहीं है, बल्कि खाई हुई चीज़ का पेट से बाहर निकलना ये भी अल्लाह ताला की नेमत है। तो नेमतें बेशुमार हैं। और नेमत का तीसरा तरीका ये है कि नेमतों की कदर करें। आप जवान हैं तो टाइम पास करने के लिए पार्कों में ना जाएं, नुक्कड़ों पर ना बैठें, चबूतरों पर ना बैठें, रोडों पर बेकार किस्म का घूमना और फिरना छोड़ दें। बल्कि अगर आप जवान हैं तो अपनी जवानी को दुनिया कमाने में, अपनी आखिरत बनाने में लगा दें। अगर आप बुजुर्ग हैं तो आप दूसरों की रहनुमाई करें, अपनी दुनिया संवारें, आखिरत बनाने की कोशिश करें। अगर आप माँ हैं तो अपने औलाद की तरबियत करने की कोशिश करें और अपना वक्त का सही मसरफ और इस्तेमाल करें, गर्जे के अपने वक्त का सही इस्तेमाल करें, माल का सही इस्तेमाल करें, जवानी का सही इस्तेमाल करें, उम्र का सही इस्तेमाल करें। यह एहसास दिलाने के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत से फरमाया, एक सहाबी को खिताब करके फरमाया, इग्तनिम खमसन क़ब्ल खम्स, ऐ शख्स तू पांच नेमतों को पांच नेमतों के जायल होने से पहले गनीमत जान ले। वो पांच नेमतें क्या हैं? आपने फरमाया कि सेहत का कबल सुक्मिक, अपनी तंदुरुस्ती को गनीमत जान लो बीमार पड़ने से पहले। फराग का कबल शुगलिक, अपने जायद अवकात को गनीमत जान लो मसरूफ होने से पहले। और शबाब का कबल हरमिक, अपनी जवानी को गनीमत जान लो बुढ़ापे के आने से पहले। गिना का कबल फकरिक, अपनी मालदारी को गनीमत जान लो मोहताजी और कंगाली में मुबतला होने से पहले। और हयात का कबल ममातिक, अपनी ज़िंदगी को गनीमत जान लो मौत के आने से पहले। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा का मुंडा पकड़ कर उनको नसीहत करते हैं और कहते हैं, कुन फिद दुनिया कअन्नका गरीब औ आबिरु सबील, तुम दुनिया में एक अजनबी इंसान के जैसे ज़िंदगी गुजारो या एक राहगीर और राह गुजर की तरह ज़िंदगी गुजारो। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा जब यह नसीहत को उन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना तो दूसरों को वो नसीहत करते हुए कहते थे कि जब तुम सुबह करो तो शाम का इंतज़ार मत करो, जब शाम करो तो सुबह का इंतज़ार मत करो, और अपनी सेहत के दिनों में बीमार पड़ने से पहले जो कुछ करना है कर लो, और अपनी सेहत की कदर करो, और अपनी सेहत के दिनों में जो कुछ भलाइयाँ करना हो कर लो। तो मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, हमें इसी तरह ज़िंदगी की कदर करनी चाहिए और अल्लाह की नेमतों का एहसास करना चाहिए। अल्लाह ताला से दुआ है मौलाए करीम कहने वाले को और सुनने वाले तमाम भाइयों और बहनों को उसकी नेमतों की कदर करने की तौफीक अता फरमाए, शुक्रगुजारी की ज़िंदगी नसीब फरमाए। अल्लाह ताला हमें हर तरह की नाशुक्री से बचाए और महफूज रखे। आमीन। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।